Hello, in this video we will discuss a question based on some special series, and the question is we need to find the sum of first 20 terms of the series, and the series is given as 1 plus 10 plus 23 plus 40 plus 61 plus 86 and so on. So see, first of all we need to find the logic. Ye terms kis tarah se aa rahe, we need to find the general term. So hum dekhte hain, yahan par we have a difference of 9, then we have a difference of 13, then 17, then 21 and then 25. तो यहाँ से हमें logic देखने को मिल रहा है, जो difference है वो 4-4 से increase हुए जा रहा है, right? Now let us try to generalize the terms. So first term is basically 1 only. Now the second term can be written as 1 plus 9. This third term can be written as 1 plus 9 plus 13. So that is basically 23. Fourth term, which is 40, can be written as 1 plus 9 plus 13 plus 17. Fifth term, 61, can be written as 1 plus 9 plus 13 plus 17 plus 21 and so on. So, इस तरह से हम generalize करने की कोशिश करते हैं. तो देखिए, जो first term था, वो 1 आ रहा था हमारा. जो second term था, उसमें 1 plus 9 आया. Now, the difference between 1 and 9 is of 8. ठीक है. Third term में देखेंगे 1, then 9 and 13. अब 9 और 13 में difference 4 का है. 9, 13, 17, fourth term में देखेंगे, तो difference 4, 4 का continue हो रहा है. ये 1 की वजह से थोड़ा गड़बड़ हो रहा है. तो let us try to do one thing. हम first term को count नहीं करते हैं, इसे हम last में add कर देंगे. हम यहां से शुरू करते हैं हमारी series. तो let us consider this as first term. Fine. और 1 को यदि हम exclude कर देते हैं इन सब में से, तो we'll left with 9. First term is 9. Second term is 13. Third term is 17. और इन सब का summation चल रहा है. Right. So if we generalize this, so we'll get summation of 4n plus 5. How 4n plus 5? When we substitute the value of n as 1, so yahan pe kitna ho jayega? 9. So yes, 9 is there. When we substitute the value of n as 1 and 2, from 1 to 2, if we need to find this term, so kis tarah se hoga? When we substitute the value of n as 1, so this will become 4 plus 5, 9. When we substitute the value of n as 2, so this will become 8 plus 5, 13. तो हमें ये वाला टर्म मिल जाएगा. इस टर्म के लिए हम सब्स्टिट्यूट करेंगे n equal to 1 से लेकर 3 तक. तो n equal to 1 will give us 9, n equal to 2 will give us 13, और जब n को 3 सब्स्टिट्यूट करेंगे तो that will give us 17. तो बेसिकली इस तरह से हम जनरल टर्म फाइंड कर सकते हैं. नाउ माइंड इट दैट वी हैव नॉट काउंटिंग दिस 1. इसको हमने अलग कर दिया है, जिसको हमको वापस से इंक्लूड करना पड़ेगा. तो इसी तरह हम जनरल टर्म लिख के जो 20th टर्म हमारा आएगा वो किस तरह से आएगा? समेशन ऑफ, अच्छा ये सारे जो 20th टर्म होगा उसमें ये सीक्वेंस कितने टर्म तक चलने वाला है? 19 टर्म्स तक, क्योंकि जो एक टर्म है वो ये 1 भी रहने वाला है, उसे भी हमें काउंट करना होगा इट लास्ट. तो 1 प्लस समेशन ऑफ 19, रिमेनिंग 19 टर्म, और जनरल टर्म उसका क्या है? 4n plus 5. फाइन, ये हमारा 20th टर्म आएगा फ्रॉम n व्हिच वेरीज फ्रॉम 1 टू 19. दिस विल गिव अस द 20th टर्म, राइट? अब ये हमें एक जनरल फॉर्मूला मिल चुका है, बट सपोज वी नीड टू फाइंड द nth टर्म, तो वो किस तरह से हम फाइंड कर सकते हैं? n 1 plus summation of n varies from 1 to n minus 1. ठीक है, टोटल n टर्म्स है, उसमें से एक टर्म ये हो चुकी है, तो रिमेनिंग आर n minus 1 टर्म, एंड समेशन हमें किसका करना है? 4n plus 5 का. Fine. तो इसको हम एक बार सॉल्व करके देखते हैं क्या आता है. सो an बेसिकली विल बी इक्वल टू 1 plus Now 4, summation of n is n into n plus 1 by 2, but here in place of n we need to substitute n minus 1. देखिए, summation of n क्या होता है वैसे? n into n plus 1 by 2, जब हमारी series n term तक जा रही होती है, but यहाँ पर हमारी series n minus 1 term तक जा रही है. Why? क्योंकि एक term हमने यहाँ पे अलग से note कर रखा है, right? तो remaining term जो होंगे n में से, वो n minus 1 बचने वाले हैं, right? तो यहां पर जहां जहां n था विल यूज n माइनस 1. तो 4 इंटू n माइनस 1, नाउ n माइनस 1 प्लस 1 विल गिव अस n एंड डिवाइडेड बाय 2. और समेशन ऑफ 5, समेशन ऑफ 5 विल बी 5n, बट हियर एट प्लेस ऑफ n वी नीड टू सब्स्टिट्यूट n माइनस 1, तो वो कितना आ जाएगा? 5 इंटू n माइनस 1. तो दिस इज द जनरल टर्म ऑफ दिस पर्टिकुलर सीरीज. ये जनरल टर्म हमें मिल गया है, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके यदि हम लिखें, तो विल गेट द वैल्यू ऑफ ए एन इज 2n स्क्वायर प्लस 3n माइनस 4. ऑन सिंप्लीफाइंग दिस यू विल गेट दिस टर्म.
ना ये हमें एन एट टर्म मिल चुका है. नाउ व्हाट वी नीड टू डू इज वी नीड टू फाइंड द समेशन ऑफ ए एन वेयर एन वेरीज फ्रॉम 1 to 20. देखिए जो फर्स्ट पार्ट था क्वेश्चन का उसमें हमने केवल जनरल टर्म फाइंड किया है, अब हमें सम फाइंड करना है फर्स्ट से लेकर 20th टर्म का. तो हमें इसका समेशन करना होगा. समेशन n वेरीज फ्रॉम 1 टू 20 एंड वी नीड टू फाइंड द समेशन ऑफ 2n स्क्वायर प्लस 3n माइनस 4. नाउ सी 2n स्क्वायर, द समेशन ऑफ n स्क्वायर इज n इनटू n प्लस 1 इनटू 2n प्लस 1 डिवाइडेड बाय 6 प्लस 3 टाइम्स समेशन ऑफ n इज n इनटू n प्लस 1 बाय 2 एंड दैट ऑफ 4 इज 4n. राइट, ये हमारा समीशन आ गया. जब यहाँ पर हम n की जगह 20 सब्स्टिट्यूट करेंगे तो विल गेट, दिस इज बेसिकली 2 से 3 टाइम्स पे कैंसिल हो रहा है, तो विल गेट 20 इनटू 21 इनटू 41 डिवाइडेड बाय 3 प्लस 3 इनटू 20 इनटू 21 डिवाइडेड बाय 2 माइनस 4 इनटू 20. ऑन कैंसिलिंग विल गेट दिस, ये 7 टाइम्स पे कैंसिल होगा, तो विल गेट दिस विल गिव अस 5740 प्लस 630 एंड माइनस 80. तो फाइनल आंसर इज बेसिकली 6290. सो द सम ऑफ दिस सीरीज फॉर फर्स्ट 20 टर्म्स इज 6290. नाउ सी आई एम रिपीटिंग द मेन पॉइंट्स वन अगेन. देखिए हमें इसमें क्या करना था, जनरल टर्म फाइंड करना था. जनरल टर्म फाइंड करने के बाद क्वेश्चन हमारे लिए बहुत ईजी हो जाता है. तो हमने देखा कि ये जो टर्म्स है ये सीरीज बना रहे हैं 9, 13, 9, 13, 17, 9, 13, 17, 21 एंड सो ऑन. बस ये वन था जो एक अलग से टर्म था, तो हमने इसको एक्सक्लूड कर दिया फॉर टाइमिंग और उसको हमने जो 20 टर्म्स थे उसमें हमने कहां तक ले लिए, 19 तक. समेशन जो किया वो 19 तक किया. क्यों? क्योंकि एक टर्म वन हमने अलग से नोट कर दिया. अब जब इसको जनरलाइज हमने किया तो क्योंकि हमने वन को अलग से नोट कर दिया था, तो इंस्टेड ऑफ टेकिंग द समेशन ऑफ एन टर्म्स हमने उसे कहां तक लिया, एन माइनस वन तक लिया. राइट, जब इसमें जब ये हमने फॉर्मूलाज यूज किए और n की जगह n माइनस वन यूज करना पड़ेगा बिकॉज नाउ दिस इज सम ऑफ n माइनस वन टर्म. उसके बाद हमने यहाँ पे इसको जनरलाइज करके इसका फॉर्मूला यूज किया समीशन का, तो ये हमें हमारा जनरल टर्म मिल गया था. और जनरल टर्म मिलने के बाद तो क्वेश्चन बहुत ईजी हो जाता है, हमें केवल उसका सम फाइंड करना होता है. तो सिंपली बाय सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू ऑफ n एंड यूजिंग द फॉर्मूला वी कैन फाइंड द सम डायरेक्टली. राइट, तो 6290 इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. आई होप दिस क्वेश्चन इज क्लियर टू यू. Thank you.